वर्षा ऋतु में नगर के वार्ड मोहल्लों में जल भराव की स्थिति में निर्मित न होने से इस बात को दृष्टिगत रखते हुए समस्त आम नागरिकों को सूचित किया जाता है कि वे अपने घरों दुकानों के आगे नाली पर बने दांतों को तत्काल हटा लेवें। अन्यथा की स्थिति में संबंधित के विरुद्ध चालानी कार्रवाई की जाकर नगर पालिका द्वारा दांतों को हटाया जाएगा, जिसमें होने वाले नुकसान के जिम्मेदार स्वयं मकान दुकान मालिक रहेंगे। सूचित हो।